ये जी उतरोड़ का एक बहुत मज़े का बाग। अच्छा, इस बाग के कमालात क्या है? यहाँ पे सेब भी है और यू कैन स्टे फॉर द नाइट इन हेयर। सो ये एक बहुत मज़े की जगह है। और ये जैसे ही आप उतरोड़ इंटर होंगे तो उतरोड़ इंटर होने के साथ ही ये जो है इनका गेस्ट हाउस भी है, कमरे भी हैं, आप फैमिली के साथ भी आ सकते हैं। एंड दे आर वेरी हॉस्पिटेबल एंड गुड पीपल। और जैसे जैसे इंटर होंगे तो बस ये हमारे भाई है, ये बेहतरीन नाश्ते और बेस्ट कुक है। यहाँ पे ट्राउट भी आपको फ्राई करके देंगे।